सत श्री अकाल जी सारिਆਂ ਨੂੰ। ਤੇ ਆਪਾਂ लगा रहे हैं हैंडल लॉक। तो अपना लॉक है, अपने हैंडल, ये अपना सिलेंडर, ये अपनी चाबी है कंप्यूटराइज। तो अपनी है इन्ना आप ला रहे हैं। इस लगा अपना बिट जो दी कटिंग कर रहा अपनी मशीन अटैच हो जाती है। तो स्लाइड है ऊपर थले हो जाता है। तो अपना इस तरह काम करता, देखो ये अंदर चला जाता है, चाहे घूमता है इस तरह कटिंग करता है। तो अपना अंदर चला गया, कटिंग हो गई। ये अपनी लग जाती है नॉर्मल मशीन आई वाली। यही मशीन अपनी रख दी है। तो आप लगा रहे हैं, ये अपना लग गया। अपना लॉक है, सिर्फ अपना होल मार दी है। देखो अपना होल हो गया, ना चोर सीधी लोड ना सथरी लोड। अपना देखो अपना आ गया फिक्स। आप इन्ना कटिंग की है। यदा बस इन्ना ही काम है। तो इस तो बाद आप कर रहे हैं कटिंग, इन्हें बिठाने पूरा पत्ती नूं अंदर। अपना बराबर हो गया। इधर का पत्ती की कटिंग कर रहे हैं, कटिंग हो रही है पनिश। अपना मेन डोर है, ये अपना लग चुका लॉक। या चुटिंग लगाती है आप वड्डी, क्योंकि अपने डोर आ गया 8 फुट दे। कहते आप माइका लगाया टीक कलर का नेशनल, पॉलिश भी सेम करवाई है। अपने खिड़कियाँ सागवान दियाँ विंडो। अपना बाहर का डोर है छज्जे का। त्या लगी हुई है पन्नी, पन्नी उतरेगी उसके बाद आई गई शाइनिंग। हाई ग्लोस लगा। अपनी बाथरूम की खिड़कियाँ सागवान दियाँ। है पॉलिश का काम होने वाला फाइनल। चौकटा भी सागवान दिया। ड्राइंग रूम देखो प्रोफाइल लग गई है। फॉर सीलिंग का डिजाइन देख लो। अपना बाथरूम बटा स्ट्रिप लाइट लगे ऊपर। अपनी किचन सारी पत्थर की बनवाई है। ऊपर पत्थर लगा, सारे पत्थर के पार्टीशन खड़े करवाए आप सारे। फिर अंदर ही आप चैनल लगा के बास्केट लगावांगे। तो ऊपर पूरी टाइलें लगवाती हैं छत तक। ऊपर के बॉक्स बनाने गए थे। अपना किचन का डिजाइन है। सारी ड्राइंग रूम अटैच है। रूम की फोर सीलिंग देख लो। स्ट्रिप लाइट लगी हैं, लगी अपनी स्ट्रिप लाइट ऊपर देखो। एक है अपना डिजाइन है फोर सीलिंग का। लाइट लगी ऊपर। छज्जे थे बाथरूम, इसी आप लॉक लगा रहे हैं। 2 बाथरूम है बाहर। बाहरों मकान में लोग देखो।
वो अपनी बाइक खड़ी है नीचे। बाकी अपनी वीडियो किस तरह लगी, लाइक शेयर कमेंट जरूर करना। तो मिलता है अगली वीडियो।